सभी को जय श्री राम, जय श्री हनुमान, जय श्री सीताराम। मित्रों, हम आए हुए हैं प्रयागराज के धरती पर। तो आइए आज हम प्रयागराज के धरती पर त्रिवेणी संगम में दिखाते हैं साइबेरिया पक्षी जो इस घाट पर चार चांद लगा रही हैं। बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। तो आइए मित्रों, आज हम साइबेरिया पक्षी को देख लेते हैं। खाली लगे क्या एक बालू